मैनुअल कार प्रैक्टिस गन है ये, जिसमें आपका फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड एंड फोर्थ 4 एडजस्टेबल है, जिसमें आपका शॉक ऑफ स्पीड है, जिससे आप इसको यूज कर सकते हैं। जैसे फॉर द एग्जांपल मैंने इसको लिया, फर्स्ट कंट्रोलर को यूज किया, और आपको मैं एक डेमो दिखाता हूँ। इससे मैंने फर्स्ट कंट्रोलर लिया, यदि मैं स्केलेटर पे इसको देता हूँ, ये देखिए आप एडजस्ट कर सकते हैं। सेम वे में आपका इसका पॉइंट है सेंटीमीटर के अकॉर्डिंग, आप चाहो तो इसको जैसे स्टेबल है, मैनुअली आप इसको शॉक दे सकते हो। इसको मैनुअली आप इस तरह से आप इसको एडजस्ट कर सकते हो।